आज हम लोग करने जा रहे हैं मोमोज ईटिंग चैलेंज। इसमें 30 सेकंड का टाइमर होगा। 30 सेकंड में जो सबसे ज़्यादा मोमोज खा लेगा वो 200 रुपीज़ जीत जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। फाइनली मैं जीत गई क्योंकि मैंने खाए हैं 3 मोमोज। तो मुझे मेरे पैसे दे दो। थैंक यू, बाय बाय।